फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग। ये मैडम हमारे पास में आए हैं लो बैक पेन और नेक पेन की शिकायत लेकर के। और कहाँ रहते हैं आप लोग? जी हाँ। इन्होना वहाँ से आए। हमारे पास कैसे आए आप लोग? सर हमने आपका यूट्यूब पे वीडियो देखा था और वीडियो देख करके आए। अभी एक एक्सरे इन्होंने कराया था, लेकिन एक्सरे के बाद में अभी रिपोर्ट वगैरह नहीं लेकर के आए और मेडिसिन वगैरह बता रहे हैं काफ़ी टाइम से खा रहे थे। अच्छा ठीक है, अभी फर्स्ट डे है हमारे पास में और फर्स्ट डे अभी मैंने असेसमेंट किया। असेसमेंट करके जो देखा है उसमें नेक में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा थोरैसिक स्पाइन में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है। थोड़ा सा ऐसे हो जाएगा ना, थोरैसिक स्पाइन में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है। पेन ये बता रही है नेक एरिया में और दैट इज रेडिएटिंग इन द हैंड्स ऑल्सो, विच इंडिकेट्स दैट देर इज सम नर्व कंप्रेशन इन द नेक रीजन। नेक रीजन में कहीं ना कहीं नर्व कंप्रेशन है और थोरैसिक एरिया काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व है। इधर एरिया में इनको काफ़ी ज़्यादा पेन है। पोस्चर अगर हम देखें तो पोस्चर भी इनका गड़बड़ है। हालांकि हाउस वाइफ है, कोई ऐसा ऑक्यूपेशनल हैज़ार्ड इनका नहीं है। और लोअर बैक में भी पेन बता रही थी कि काफ़ी ज़्यादा पेन है। तो आज अभी फर्स्ट डे है इनका। फर्स्ट डे हम इनका एक कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे, जिसके लिए इतनी दूर से हमारे पास आए हैं और उसके बाद में फिर हम मैडम का फीडबैक लेंगे। कुछ कहना चाहते हैं मैम? जी मैं बस ये कहना चाहती हूँ, मेरा ट्रीटमेंट होने के बाद मैं ठीक हो जाऊँगी। चलिए जरूर ठीक हो जाएंगे। इनका आज हम एडजस्टमेंट करते हैं, उसके बाद में फिर फीडबैक लेंगे। पॉज कर दो। देखना है आपको, कुछ भी नहीं करना है। दोनों हाथ ऐसे करिए, हाँ ऐसे रखिए। फोरहेड को इधर रख लीजिए, एकदम आराम से रिलैक्स रखेंगे। अभी इनका पोस्चर भी थोड़ा सा गड़बड़ है। लोअर बैक एरिया में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत लग रही है मुझे। इधर भी पेन होता है आपको? यहाँ पेन होता है, इधर भी पेन है। लंबर लॉर्डोसिस थोड़ा सा बढ़ा है। रिलैक्स रखेंगे, एकदम रिलैक्स। यहाँ पे दिख रहे हैं। हाँ वो देख लिया मैंने। रिलैक्स रखेंगे, एकदम रिलैक्स। नेक में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है। दोनों हाथ पीछे करिए, आराम से लेटेंगे। रिलैक्स एकदम लेटिए, रिलैक्स रखेंगे। ठीक है, आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, पूरी लंबी सांस छोड़िए। रिलैक्स छोड़िए, लंबी सांस छोड़िए, बस रिलैक्स। ढीला छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, रिलैक्स, बस। दोनों हाथ ऐसे रख लीजिएगा मैम, फोरहेड को इधर रख लीजिए। लोअर सर्वाइकल रीजन एंड अपर थोरेसिक रीजन में भी स्टिफनेस काफी ज्यादा है। क्या ज्यादा देर खड़े रहते हैं मैम किचन में? जी बैठकर भी कोई काम नहीं कर पाती मैं, देर तक बैठ नहीं पाती हूँ। इधर पेन आ रहा है, ये भी दबाने से दर्द है। हाँ, राइट साइड दर्द ज्यादा है, ये राइट है आपका या ये लेफ्ट ज्यादा है? इधर पेन ज्यादा है। ठीक है, दोनों हाथ पीछे करिए, आराम से लेटना है। रिलैक्स, एक लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, फिर से लंबी सांस, पूरा छोड़िए, रिलैक्स, बस। लंबी सांस छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, डीप ब्रीथ। लंबी सांस लेकर के मुंह से छोड़िए, मुंह से छोड़िए, हाँ गुड। लंबी सांस, मुंह से छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड। एक लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़ना, रिलैक्स। बहुत ज़्यादा स्टिफनेस है। आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स। रिलैक्स लेटिए, एकदम रिलैक्स। ढीला छोड़ के रख देंगे, ठीक है? ढीला छोड़िए। रोटेशन हो रखा है राइट साइड में, आपको दिख रहा है बस। आइए देखिए, ये पैर छोटा है, ये बड़ा है, ये देखिए। एकदम आराम से लेटेंगे, ठीक है? पॉज करिए, रिलैक्स, एकदम आराम से लेटना है, आपको घबराना नहीं है, ठीक है? थोड़ा सा कमर अंदर करिए, थोड़ा कमर अंदर करिए, यस, थोड़ा सा अंदर, बस रिलैक्स। चलो, एक लंबी सांस, पूरा छोड़िए, रिलैक्स, बस। इधर सर, इधर पैर, करवट लेटना है, रिलैक्स, ले लो। ढीला छोड़ना है, रिलैक्स,
रिलैक्स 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 रिलैक्स, बस सीधे लेट जाइए, ढीला छोड़िए, पैरों को ढीला छोड़िए। अभी हम देख रहे हैं तो लेफ्ट लेग में शॉर्टनिंग हो रखी है, इधर अभी देख रहे हैं शॉर्टनिंग हो रखी है। हाथ को साइड रखिए, साइड रख लीजिए, एक लंबी सांस लेंगे, छोड़िएगा पूरा, रिलैक्स, बस ढीला छोड़िए। चलिए करवट लेकर के उठेंगे, थोड़ा वॉक करके आइए, उसके बाद बताइए कैसे। अभी हमने 2 से 4 मिनट का ट्रीटमेंट किया और हम किसी भी तरीके का मेडिसिन यूज़ नहीं करते, पेन किलर यूज़ नहीं करते, स्टेरॉइड यूज़ नहीं करते, नेचुरल तरीके से काम करते हैं और अभी कोई मोडेलिटीज़ भी इनको नहीं लगाई है। तो जो 2 मिनट का हमने ट्रीटमेंट किया आपका, अभी उसके बाद से आपको कैसा लग रहा है? ये कुछ हल्का लग रहा है। हल्का लग रहा है, अच्छा लग रहा है? कितने % बेटर लग रहा है? 80% का आराम लग रहा है 2 मिनट के ट्रीटमेंट में। कोई दवाई वगैरह दी आपको हमने? कोई पेन किलर दिया? नहीं। चलिए, जो एक नई टेक्निक अभी हम यूज़ कर रहे हैं, इसके लिए बाकी लोगों को क्या कहना चाहेंगे आप? सर मैं और लोगों को भी बताना चाहूँगी जी जी, इसके बारे में। चलिए ठीक है, थैंक यू। एक परमिशन चाहिए, क्या ये वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? दिखा सकते हैं। चलिए ठीक है, थैंक यू सर, पॉज कर।